एक घना जंगल था जहां हर पक्षी अपनी मस्ती में रहता था। उसी जंगल में एक चिड़िया रहती थी जिसका नाम था चिंकू। वह छोटी सी चुलबुली चिड़िया थी जो पूरे जंगल में अपने सुंदर गाने से मशहूर थी। लेकिन उसी जंगल में एक कौवा था जिसका नाम था कालू। कालू काला और थोड़ा गुस्सैल था। वह हमेशा अकेला ही रहता और किसी से बात नहीं करता था। लेकिन उसकी आंखों में कुछ अजीब था, एक ऐसा रहस्य जिसे किसी ने आज तक नहीं जाना। जंगल की सुबह चिड़िया उड़ती हुई गा रही है, सूरज निकला है, हवा में खुशबू है, आज का दिन कितना प्यारा है। कालू एक पेड़ पर बैठा चुपचाप उसे देख रहा था। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, जैसे वो कुछ बड़ा सोच रहा हो। कौवा और चिड़िया की पहली मुलाकात। चिंकू अचानक से कालू के पास पहुंचती है। अरे कालू भाई, तुम हमेशा इतने चुप क्यों रहते हो? क्या तुम्हें हमारा गाना पसंद नहीं? मुझे तुम्हारा गाना बहुत पसंद है, लेकिन मेरे पास समय नहीं है गाने का। समय नहीं? भला क्यों? क्योंकि मेरे पास एक बड़ा राज है जिसे मैं किसी को बता नहीं सकता। जंगल का रहस्यमयी कोना। रात का समय। कौवा जंगल के अंदर की ओर जा रहा है। चिंकू चुपके से उसका पीछा करती है अपने आप से। ये कालू कहां जा रहा है? क्या वो सच में कोई बड़ा राज छुपा रहा है? कालू एक पुराने टूटे फूटे पेड़ के पास रुकता है। वहां एक गहरा गड्ढा था। कौवा उसके पास जाकर कुछ बुदबुदाता है। अब समय आ गया है मेरा राज खुलने का। चिंकू यह सुनकर हैरान हो जाती है। वह गड्ढे के पास आकर झांकती है और उसे वहां कुछ चमकता हुआ दिखाई देता है। यह क्या है? क्या यहाँ कोई खजाना है? अचानक कालू पीछे मुड़ता है और चिंकू को देख लेता है। तुम यहाँ क्या कर रही हो? यह मेरा राज्य है, तुम्हें इसे जानने का कोई हक नहीं। सच्चाई का खुलासा। चिंकू घबराई हुई है लेकिन फिर हिम्मत जुटाकर बोलती है, कालू, मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि तुम्हारे दिल में क्या छुपा है। तुम इतने अकेले क्यों हो? कालू की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वह गहरी सांस लेकर बोलता है, यह खजाना नहीं है चिंकू, ये मेरी बीती जिंदगी का हिस्सा है। मैंने पहले एक गलती की थी जिस कारण से मेरे सारे साथी मुझसे दूर हो गए। ये गड्ढा उस गलती का निशान है। मैं इसे हर रोज देखने आता हूं ताकि मैं खुद को याद दिला सकूं कि गलती दोबारा ना हो। कालू, सबको गलतियां होती हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि तुम खुद को माफ नहीं कर सकते। हम सब तुम्हारे साथ हैं, बस तुमने कभी हमें अपना दोस्त नहीं माना। खुशी का अंत। चिंकू कालू के कंधे पर बैठती है और उसे दिलासा देती है, चलो अब इस गड्ढे को बंद कर देते हैं और नए सिरे से शुरुआत करते हैं। कालू मुस्कुराता है, उसकी आंखों में उम्मीद की नई चमक आ जाती है। दोनों मिलकर उस गड्ढे को मिट्टी से भर देते हैं। शायद तुम सही कह रही हो, अब समय आ गया है कि मैं अतीत को छोड़कर आगे बढ़ूं। तो अब चलो जंगल में गाते हैं, तुम्हारी आवाज भी बहुत प्यारी होगी। दोनों साथ उड़ते हुए जंगल में गाना गाते हैं। पूरा जंगल उनकी दोस्ती और नए सिरे से शुरू हुए जीवन का जश्न मनाता है। कभी कभी हमें अपने दिल के बोझ को हल्का करने के लिए बस एक सच्चे दोस्त की जरूरत होती है।